क्या आपने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? हमारे पूर्वजों ने ये बताया है जब हमें कोई याद करता है तो हिचकी आती है, लेकिन एक्चुअली में ऐसा कुछ नहीं होता है। मैं बताता हूँ ऐसा क्यों होता है। तो देखो, हमारे शरीर में लंग्स और पेट के बीच में एक मसल्स होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं, जो ब्रीथिंग को कंट्रोल करता है। ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को जगह मिल सके हवा भरने के लिए। कभी कभी जब हम बहुत ज्यादा खाना पीना ठोस लेते हैं या राक्षस की तरह हंसते हैं तो हमारा पेट बहुत ज्यादा फूल जाता है। इसके वजह से डायफ्राम को जगह नहीं मिलती है ऊपर नीचे करने के लिए, तो डायफ्राम सडनली कंट्रैक्ट हो जाता है, जिसके वजह से हमारे वोकल कॉर्ड बंद हो जाती है, जो सांस लेते और छोड़ते वक्त खुलती और बंद होती है, और इसी की वजह से हमें हिचकी आती है। लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना।